हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे हैं। आज बहुत ही एक ब्यूटीफुल बेहतरीन वीडियो के साथ आया हूँ। इस वीडियो का आप सब एंड तक ज़रूर देखिएगा, आप सबको बहुत मज़ा आएगा। इस वीडियो में बहुत ही कुछ सीखने का एक छोटा सा बहुत ही ऐप है जो आपको ढूंढने से भी नहीं मिलेगा, कहीं भी नहीं मिलेगा आपको, तो उसके बारे में मैं बताऊँगा। दोस्तों, मेरा इस वीडियो का आप सब देखते रहिए, स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊँगा। ये सिर्फ एक लिखा है सिर्फ माई नेम रिंगटोन मेकर, लेकिन इसके अंदर और भी बहुत काम है जिसके बारे में मैं आप सबको बताऊंगा। तो आप सब देखेंगे तो आप सबको समझ में आएगा। तो चलिए दोस्तों, आप सबको शुरू करके दिखाते हैं एक के बाद एक। तो फ्रेंड्स, इधर आप सबसे ऊपर देख पा रहे हो रिंगटोन कटर मेकर, लेकिन मैं आपको माई नेम रिंगटोन मेकर के बारे में दिखाऊंगा। तो सबसे पहले चलते हैं माई नेम रिंगटोन मेकर पे। और रिंगटोन कटर मेकर जो है वो सब आप सबको पता ही होगा उसके बारे में। तो मैं आपको इधर अभी 2 नंबर में जो है माई नेम रिंगटोन मेकर, उसका क्या काम है, उसके अंदर क्या और भी ऑप्शन है, वो क्या काम कर सकता है, उसके बारे में मैं दिखाऊंगा दोस्तों आप सबको। तो आप सब देखते रहिए। तो चलिए मैं शुरू करता हूँ माई नेम रिंगटोन मेकर पे। तो जैसे जाने के बाद इधर आपके पास 2 ऑप्शन आया दोस्तों, आपको दिखने को पाएगा। ऊपर वही जो मैं पहले से बोल रहा था, माई नेम रिंगटोन मेक, और नीचे कलर नेम अनुचर। कलर नेम अनुचर जो है दोस्तों, इसका काम क्या है, ये आपके किस काम आ सकता है, ये बहुत ही बेहतरीन एक ऐप्स है दोस्तों। तो देखिए इसका काम क्या है, मैं दिखाता हूँ आपको। तो जैसे आप उसको ओके करेंगे, इधर देखिए बहुत सारा ऑप्शन है। तो मैं सबसे पहले आपको कॉल अनुचर के बारे में दिखाता हूँ। तो चलते हैं कॉल अनुचर। तो इधर आप देख पा रहे हो कॉल नेम अनुचर। तो इसको अगर आप ऑन कर देंगे दोस्तों, आपको कोई भी कॉल करेगा, उसका नाम जो नाम से आप सेव करके रखे हो अपने कॉन्टैक्ट, उसका नाम बताएगा जब उसने कॉल करेगा। तो ये था कॉल अनुचर का सेटिंग दोस्तों। अगर आप इसको इस तरह से ऑन कर देंगे तो आप कोई भी नाम सेट करके रखोगे वो बताएगा। और एसएमएस का जो है दोस्तों, इसका भी मैं दिखाता हूँ। चलिए, तो कोई भी आपको एसएमएस करेगा तो उसका नाम बताएगा। और नीचे जो है दोस्तों और एक ऑप्शन रेड एसएमएस कॉन्टैक्ट, तो उसने क्या मैसेज करा तो वो भी पढ़ के बताएगा। अगर आप इसको ऑन कर देंगे तो आपको कितना बेहतरीन ऐप है दोस्तों, आपको पढ़ने का भी ज़रूरत नहीं है, देखने का भी ज़रूरत नहीं है, किसने भेजा क्या भेजा वो भी आपको पढ़ के बता देगा। इतना बेहतरीन एक ऐप्स है दोस्तों, मुझे तो बहुत ही मज़ा आया, आप सबको तो आना चाहिए। तो चलिए फिर दूसरा मैं आपको दिखा देता हूँ। और भी है उसमें ऑप्शन 2-3, तो उसके बारे में भी आप सबको थोड़ा थोड़ा दिखा दूँ। मुझे तो सबसे अच्छा यही लगा एसएमएस वाला, जो किसी को देखने का भी ज़रूरत नहीं, पढ़ने का। हाँ दोस्तों, तो मैं वही बोल रहा था। तो दूसरा है देखिए फ्लैश ऑन कॉल। अगर आपको कोई भी कॉल करेगा तो आपका पीछे जो फ्लैशिंग लाइट है वो खुद ब खुद जलेगा जब फ़ोन आया है। तो सबको पता है, तो मैं इस समय ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं हूँ। तो जो मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगा था एसएमएस वाला और कॉल वाला। और इधर से आप डायरेक्टली किसी का भी कॉल को ब्लॉक कर सकते हो, ऑटोमेटिक कॉल ब्लॉकर जो लिखा हुआ है, तो ये भी आप कर सकते हो। तो ये सब तो हो गया दोस्तों। तो चलिए आपको फिर से लेके चलते हैं रिंगटोन, माय नेम रिंगटोन मेकर पे। तो इस पे आप जैसे ओके करेंगे, अगर आप अपना नाम का रिंगटोन बनाना चाहते हो, तो सबसे ऊपर आपको दिखेगा क्रिएट न्यू ऑप्शन। तो क्रिएट न्यू पे आप जैसे जाएंगे तो आपके पास ऐसा इंटरफेस आएगा। तो थोड़ा लेट हो रहा है, सॉरी दोस्तों, बीच बीच में ऐड भी आ रहा है। तो ऐसा आपके पास इस इंटरफेस आएगा। तो सबसे ऊपर जो आपको जो सेटिंग करना है, जो आपको किस नाम से बुलाए या क्या बोले, हाय हेलो, वो भी मैं दिखा देता हूँ। इस पर आप जैसे जाएंगे, इधर है हाय हेलो मिस्टर मिस डॉक्टर डियर एक्सक्यूज़ मी ऑफिसर, तो कुछ भी आप सेट कर लीजिएगा। तो मैं इधर से एक्सक्यूज़ मी सेट कर लेता हूँ। और इधर आपको अपना नाम लिखना है, लेकिन नाम लिखने से पहले दोस्तों डॉट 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 देखिए नाम लिखना है, क्योंकि आपका नाम वो क्लियरली ले पाए। तो जैसा कि मैं अभी इधर कर रहा हूँ, आपको करके भी दिखा रहा हूँ, बता रहा हूँ, भी आप सब कर लीजिएगा। तो इसके रेमन लिखने में ऐसा मैं भी डॉट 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 दे दिया। फिर इधर एट पोस्ट फैक्ट लिखा हुआ है दोस्तों, एक ब्लू कलर का, उस पर आप जाओगे तो इधर से आपको सिलेक्ट करना है कि कौन सा आपको लिखना है। प्लीज़ पिकअप कॉल या योर फोन इज़ रिंगिंग प्लीज़ आंसर द फोन,
प्लीज़ आंसर द फ़ोन। तो कोई भी आप चूज़ कर लीजिए, जो आपको अच्छा लगे आप चूज़ कर लीजिएगा। तो जैसे कि मैं इधर से एक चूज़ कर लेता हूँ 2 नंबर वाला, योर फ़ोन इज़ रिंगिंग प्लीज़ आंसर द फ़ोन। ओके दोस्तों, तो ये मैंने सेलेक्ट कर लिया। इधर नीचे आपको वॉल्यूम का बटन दिख रहा है, वॉल्यूम कंट्रोल। आप कम भी कर सकते हो, ज़्यादा भी रख सकते हो। तो मैं फुल कर दिया। अब इसको मैं प्ले करके आपको बताऊँगा। Excuse me, SK Rahman. Your phone is ringing. Please answer the phone. तो इधर से अभी मैं प्ले करता हूँ, आप सब सुन Excuse me, लीजिए। SK Rahman. Your phone is ringing. Please answer the phone. ये मैंने सेव कर लिया। तो इधर से आप सेव भी कर सकते हो। सेव करने के बाद मैं आपको प्ले करके बताता हूँ। इधर से आप डायरेक्टली रिंगटोन सेट कर सकते हो। इधर से सेट एंड रिंगटोन लिखा हुआ Excuse है, me, SK सेट भी कर Rahman. सकते हो। Your phone is ringing. Please answer the phone. तो इधर से शेयर भी कर सकते हो आप, शेयर का ऑप्शन है दोस्तों, शेयर भी कर सकते हो। तो दोस्तों एक चीज़ एक बता दूँ, ये ऐप अगर आप प्ले स्टोर में ढूंढोगे आपको ढूंढ के नहीं मिलेगा। आप लिखोगे भी तो दूसरा मेकर आएगा, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ कैसा। जैसे लिखोगे आप प्ले स्टोर पे तो आपके पास कैसा आएगा ऑप्शन, वो भी मैं दिखा दे रहा हूँ। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये ऐप आपको ढूंढ के नहीं मिलेगा। तो मैंने भी प्ले स्टोर से इंस्टॉल किया, लेकिन उसका भी एक प्रोसेस है, मैं वो भी बता दूंगा आप सबको। या तो मैं अपना वीडियो का डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक दे दूंगा। तो आप सबको पहले दिखा दूं। देखिए, जैसे कि आप लिखेंगे माय नेम रिंगटोन मेकर, तो आपके पास ऐसा आएगा और नीचे थोड़ा बहुत 1-2 है वो आएगा। तो मैं जिसके बारे में दिखाया वो वाला ऐप आपको नहीं मिलेगा या नहीं आएगा। तो आप उसको मतलब वो वाला ऐप को कैसे डाउनलोड करें वो भी मैं दिखा देता हूँ। तो आपको कैसे डाउनलोड करना है, तो इधर आप देख पा रहे हो कि मैंने इस तरह से डाउनलोड किया। तो आप इधर देख पा रहे हो, आप लिखने के बाद आप नीचे जो एक ऑप्शन जो मैंने तीर दिया है ये वाला लिखने का, MSSOLUTIOS, ये लिखने का, तो ये डाउनलोड हो जाएगा। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, आपके दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।